अस्सलामुअलैकुम जी। आपको वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पैरट फ्री फ्लाई पाकिस्तान पैरट फ्री फ्लाई में। तो जल्दी से मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑल पे कर लें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और मैं आज पैरट को लेके आया जी फ्री फ्लाई के लिए। चलें आपको उड़ा के दिखाते हैं, बाइक के साथ उड़ाएँगे, आपको उड़ा के दिखाते हैं। ये आके माशाल्लाह से बैठ गया। चलें इसको उड़ा के आपको दिखाते हैं। ये बैठ गया, ये उड़ रहा है। ये बैठ गया हैंडल के ऊपर। चले दोबारा वापस मोड़ते हैं। असल में रोड पे ये थोड़े से जो पौधे बड़े हो गए। ये बैठ गया सारे के ऊपर, थक गया काफ़ी, ये कैमरे के ऊपर बैठ गया। चलें एक चक्कर और इसको हल्का सा लगवा लेते हैं। कैमरे का बड़ा शौकीन है, कैमरे के ऊपर बैठ जाता है। बैठ जाता है हैंडल के ऊपर, इसको आदत पड़ी हुई है। क्योंकि थोड़ा सा कमज़ोर हो गया, पता नहीं क्या वजह बनी है, इस वजह से बार बार कैमरे के ऊपर बैठ जाता है। चलें वापसी पे भी एक चक्कर लगाते हैं, देखते हैं क्या करता है। हाँ जी, वीडियो एंड कर देते हैं यार। कोई नहीं, बैठ जाता कैमरे के ऊपर, बार बार थक जाता है, इसलिए जल्दी से कैमरे के ऊपर बैठ जाता। जैसा कि आपको इसकी धूप नज़र आ रही होगी, कैमरे के ऊपर बैठ जाता बार बार। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद, बाय बाय।